साइड पे है, उसके आगे बड़ा सारा काम का वेट कर रहा है, उसके आगे और आगे चलो। अभी आप लोग का पहला है दोनों भी रुके हैं मालूम होता है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मिसबाहुद्दीन फ़ारूक़ी, नबील फंक्शन हॉल, इंजन बॉली, फलकनुमा, हैदराबाद रॉकिंग एक्सपो मुनक़्क़िद की जा रही है 20 और 21 मार्च के दिन। आप अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। इस शेड में एवरीथिंग अवेलेबल है। बच्चों के इंटरटेनमेंट के लिए रॉकिंग शो, जॉगिंग, एज वेल एज जंपिंग, एज वेल एज फ्री रिमोट कार ड्राइविंग। उसके बाद पपट शो है, ड्राइंग कंपटीशन है। वीआईपी स्कूल की तरफ से ड्राइंग कंपटीशन मुनक़्क़िद किया गया है। जो भी इस वीआईपी कंपटीशन को ज्वाइन करेंगे उनका फर्स्ट डे भी उनका लिया जाएगा, सेकेंड डे भी उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। सेकेंड डे वीआईपी स्कूल की तरफ से आप लोग को सर्टिफिकेट दिया जाएगा। बिसाइड दिस औरतों के लिए और बच्चों के लिए बहुत सारे फूड कोर्ट्स में न्यूली और डिफरेंट डिशेस का इस एक्सपो में ख़वातीन हज़रात का और बुज़ुर्ग हज़रात का और यंग चैप्स का टुगेदर ऑल फैमिली इन वन शेड में आके एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर बेहतरीन किस्म के लवाज़िमात के फूड कोर्ट्स लगाए जा रहे हैं और डिफरेंट वैराइटीज़ गुजरात, राजस्थान और पाकिस्तान ये ड्रेसेस लेडीज़ के अवेलेबल है। बच्चों के भी कपड़ों का भरपूर यानी कलेक्शन अवेलेबल है। और इसमें बेहतरीन बात यह है इसका प्राइस कंपेरेटिव टू मार्केट वेरी चीप है। You people can enjoy our prizes together with the ice cream, chocolate, truffle ball, basbousa, biryani, chakna, कुर्बानी का मिठा, अदर सॉर्ट ऑफ डिफरेंट डिशेस टुगेदर विद दी हैदराबादी डिशेस। तो आप लोग से तमाम से इल्तिजा की जाती है और रिक्वेस्ट की जाती है कि इस भरपूर मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपनी फैमिली के साथ आके इस शेड में वन शेड में इंजॉय करिए। The great personalities of Hyderabad, someone will come, this is a secret, he will come and host our exhibition. So please again I am requesting you people to come on, don't forget the date 20 and 21st of March at Nabil Function Hall, Injan Boli, Falaknuma. Thank you very much, see you there very soon. Thank you, bye bye. साथ साथ मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ QTV, H1 एंड NOT ये तीनों टीवी चैनल्स का जो हमारे स्पॉन्सर कर रहे हैं, इन तमाम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ इंशाल्लाह। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। इस एग्जीबिशन में बुकिंग के लिए आप अपने अपने स्टॉल्स बुक कराते हैं कंपेरेटिव टू दी मार्केट वेरी चीप, यानी वेरी लो प्राइस में हम लोग आपको स्टॉल की स्पेस दिए जा रहे हैं। इससे ये हमारा साबित करने का मौका मिलेगा कि भाई आप भी अपना कमा सकते हैं। इस शेड में कम रेंज के स्टॉल्स और कम प्राइस में आपको स्टॉल की स्पेस दी जा रही है। बुकिंग स्टार्ट्स हैं अवेलेबल है। बुकिंग जो हमने लीफ पे नंबर दिया है उस 9063705771। अगेन आई एम रिपीटिंग द नंबर 9063705771। यू कैन कॉन्टैक्ट एंड बुक योरसेल्फ। थैंक यू, वी विल सी यू सून वेरी वेल। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।